एक बार की बात है, एक प्यारा सा कबूतर जंगल में रहता था। एक दिन शिकारी ने उसे पकड़ने के लिए जाल बिछाया। ओ, मैं फंस गया। अब क्या करूं? घबराओ मत दोस्त, मैं मदद करती हूँ। धन्यवाद प्यारी चींटी, तुमने मेरी जान बचाई। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि सच्ची दोस्ती मुसीबत में काम आती है। न तो बच्चों, हमेशा अपने दोस्तों की मदद करो। अगर आपको यह कहानी पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।